दोस्तों, आपका मोबाइल फ़ोन का स्पीकर का साउंड एकदम ही नहीं आ रहा है, एकदम ना के बराबर। आपने बहुत सी कोशिश कर लिया मगर आपका फिर भी मोबाइल का जो साउंड है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। चाहे आपका नया फ़ोन हो या फिर बहुत साल पुराना फ़ोन हो, आपका मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर है उसका साउंड यहाँ पर जो स्पीकर है उसका साउंड एकदम ही ना के बराबर आ रहा है, सुनाई ही आपको नहीं दे रहा है। ठीक है? तो उसको आप कैसे ठीक करोगे? आज हम इसके बारे में बताएँगे। आपको सिर्फ़ 2 सेटिंग करना है, एक ट्रिक लगाना है, एक सेटिंग करना है, ठीक है? इस 2 सेटिंग को दुबा 2 ट्रिक को आप जैसे ही इस्तेमाल करोगे, आपका मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर का साउंड का जो प्रॉब्लम है, वो पूरी तरह से सही हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक है? तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपका जो मोबाइल फ़ोन का जो सेटिंग है, सेटिंग में जाना है, ठीक है? आपको सिर्फ़ 2 एक ट्रिक और एक सेटिंग करना है, ठीक है? तो पहले आपको क्या करना है, आपको नीचे की तरफ थोड़ा-सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो एडिशनल सेटिंग। अब होता क्या है किसी-किसी के फ़ोन में एडिशनल सेटिंग रहता है, किसी के फ़ोन में सिस्टम सेटिंग रहता है, किसी के फ़ोन में एडवांस सेटिंग रहता है। आपको ढूँढ लेना है, ठीक है? एडिशनल सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा-सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देख सकते हो एक्सेसिबिलिटी। कई-कई फ़ोन में ऐसा होता है कि सेटिंग के ऊपर ही एक्सेसिबिलिटी रहता है और कई-कई फ़ोन में अंदर तक रहता है। कई सिस्टम सेटिंग, एडिशनल सेटिंग या एडवांस सेटिंग आपको ढूँढ लेना है आपका एक्सेसिबिलिटी कहाँ पर है, ठीक है? तो एक्सेसिबिलिटी के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ थोड़ा-सा स्क्रॉल करना है, ठीक है? यहाँ पर देख सकते हो मोनो ऑडियो, ये सभी के ही मोबाइल फ़ोन में बंद रहता है। दोस्तों आपका अगर मोबाइल फ़ोन का साउंड एकदम ही सुनाई नहीं दे रहा है या फिर बहुत ही ज़्यादा स्लो सुनाई दे रहा है, ठीक है? या फिर एकदम ना के बराबर पूरा साउंड ही नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, ये जो मोनो ऑडियो है इसको आपको ऑन करके रखना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन का जो साउंड का प्रॉब्लम है, वो तेज़ी से सुनाई देगा, ठीक है? तो ये हो गया पहला सेटिंग। अगर इस सेटिंग से भी आपका मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर का जो साउंड का जो प्रॉब्लम है, वो सॉल्व नहीं हुआ है, साउंड एकदम नहीं सुनाई दे रहा है, तो दोस्तों अभी आपको दूसरा जो ट्रिक है उसको फ़ॉलो करना है, ठीक है? इसके लिए आपको यहाँ से पूरा बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको प्ले स्टोर के अंदर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो साउंड बूस्टर इंक्रीज़ वॉल्यूम। ठीक है? ये छोटा-सा ऐप है, इसको आपको डाउनलोड करना है। ठीक है? मैं पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इसको आपको डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। ठीक है? ओपन करने के बाद आपके सामने एक नया सेटिंग आएगा। ठीक है? यहाँ पर देख सकते हो एक ऐड आया है, इसको आपको काटना है, यहाँ से देख सकते हो क्रॉस मार्क है। उसके बाद यहाँ पर जो सेटिंग है, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर थोड़ा-सा बैक हो गया है। तो फिर से मैं कर रहा हूँ, यहाँ पर देख देख लीजिए पूरा। यहाँ पर ये थोड़ा-सा स्पीकर बूस्ट हो रहा है, इसको आपको काटना है, काटने के बाद ओके पर क्लिक करना है, ठीक है? उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ भी सेटिंग नहीं करना है पहले। यहाँ पर 3 डॉट दिख रहा है, 3 डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद 2 ऑप्शन आएगा शेयर एंड सेटिंग, सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी आपको यहाँ पर एक सेटिंग करना है। यहाँ पर देख सकते हो मैक्सिमम अलाउ बूस्ट सेट टू 60%, यानी कि आपको यहाँ पर मैक्सिमम अलाउ, यहाँ पर ये लोग परमिशन दे रहा है आपको 60% बूस्ट करने के लिए। उससे ही आपका जो साउंड का जो स्पीकर का जो प्रॉब्लम है, यहाँ पर आप देख सकते हो आपका मोबाइल फ़ोन का यहाँ पर जो साउंड का स्पीकर का प्रॉब्लम है, वो पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगा 60% लास्ट करने तक, ठीक है? इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो 60% तक रहता है। आप चाहो तो इससे पहले कम कर सकते हो, मगर कई-कई लोग क्या करेगा, इस सेटिंग को अभी देखने के बाद ही फौरन से वीडियो को बंद करके वो खुद करने लगेगा। ये खुद 100% या 90% कर देगा, उसके बाद
वो सोचेगा कि उसका सही हो गया है, मगर दोस्तों इस टाइप से सही नहीं होता है। ठीक है, आपको वीडियो को पूरा देखना है, स्किप बिना करे, तो ही आपको पूरी तरह से मालूम पड़ेगा और आपका स्पीकर का जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से सॉल्व होगा। ठीक है, आपको अगर 100% अगर आपने कर दिया तो वही वो आपके मोबाइल के लिए, स्पीकर के लिए हानिकारक है। ठीक है, नुकसानदायक है। यहाँ पर जो ऐप्स का जो पूरा नियम है यहाँ पर 60% दे रहा है, इससे ज़्यादा का नहीं। ठीक है, यहाँ से ही आपका स्पीकर प्रॉब्लम सही हो जाएगा। तो मैं पहले एक 60% नहीं बोल रहा हूँ, तो पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो 10%, 20%, 30% ऐसे करके आपको बढ़ा के थोड़ा सा करके आपको चेक कर लेना है। ठीक है, जो आपका जो स्पीकर का जो साउंड का प्रॉब्लम है वो सही होगा या नहीं। पहले आपको 30 करना है। ठीक है, 30 करने के बाद 30% करने के बाद आपको देख लेना है कोई मूवी या गाना म्यूजिक लगा के आपको देख लेना है जो आपका साउंड का प्रॉब्लम सही हुआ है या नहीं। ठीक है, तो इस टाइप से आपको थोड़ा करके बढ़ाना है। ठीक है, मगर 60% से ऊपर नहीं जाना है, क्योंकि 60% तक आने तक ही आपका मोबाइल फोन का जो स्पीकर का प्रॉब्लम है वो पूरा सही हो जाएगा। ठीक है, तो मैं पहले दिखा देता हूँ कि आपको 40% रख रहा हूँ। ठीक है, 40% आपको करना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा बैक आ जाना है। ठीक है, यहाँ पर और कुछ सेटिंग नहीं करना है। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हो थोड़ा सा बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर देख सकते हो जो यहाँ पर राउंड है इसको आपको पकड़ना है इस टाइप से आपको थोड़ा सा रुकिए, थोड़ा सा यहाँ पर दे देता हूँ। तो यहाँ से आपको थोड़ा करके बढ़ाना है। ठीक है, यहाँ पर पूरा 60% नहीं करना है, यहाँ वहाँ पर 60% और यहाँ पर आपको थोड़ा करके पहले आपको 10% रखना है। ठीक है, आपको देख लेना है आपका मोबाइल फोन का स्पीकर ठीक हो गया है या नहीं। आपको कोई म्यूजिक वगैरह लगाना है, उसके बाद चेक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से लास्ट जाना है, आपको यहाँ पर 30% तक, यहाँ पर 30 नहीं, आपको 21% तक। ठीक है, यहाँ पर आपको 21% तक ही रखना है, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि इससे ही आपका मोबाइल फोन का साउंड का प्रॉब्लम सही हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों इससे ऊपर आप जैसे ही जाओगे आपका यहाँ पर रेड ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, कई लोग क्या करेगा, यहाँ से पूरा कर देगा और रेड ऑप्शन में आ जाएगा। ठीक है, रेड में आपको नहीं आना है, आपको यहाँ पर 21 इस पर ही आपको लास्ट आना है। ठीक है, 20 या 21 पर आपको यहाँ पर लास्ट आना है, इससे ज़्यादा नहीं। इससे ही आपका साउंड का प्रॉब्लम सही हो जाएगा। अगर इससे ज़्यादा करोगे, अगर यहाँ तक करोगे तो वो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर के लिए बहुत ही खतरनाक है। ठीक है, आपका स्पीकर खराब हो सकता है, इसलिए आपको यहाँ से नीचे की तरफ भी रखना है। ठीक है, इससे आपका मोबाइल फ़ोन का स्पीकर का साउंड का प्रॉब्लम पूरा सही हो जाएगा। तो दोस्तों आपको अगर इस वीडियो को पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, और चैनल में नए हो तो बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो यूट्यूब टेक बॉय चैनल पर आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।